अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अफीरा। मैं तहसीन। और आप देख रहे हैं अफीरा तहसीन रिएक्शन। स्काई मैन मल्टी रोल हेलीकॉप्टर, तुर्की ने बहुत ज़्यादा एडवांस टेक्नोलॉजी से इन हेलीकॉप्टर्स को बनाया है और कहा गया कि इसका बहुत बड़ा तजुर्बा भी किया गया है और वो एक काफ़ी बड़े स्केल पे तजुर्बात हो रहे हैं। तो हम तो पहले भी टेक्नोलॉजी की काफ़ी वीडियोस पे रिएक्शन कर चुके हैं, तो हमें पता है कि कितनी तेज़ी से वो तरक्की कर रहे हैं। तो अभी इस हेलीकॉप्टर की वीडियो रिक्वेस्ट आई है, तो हम तो बहुत एक्साइटेड है देखने के लिए कि इस हेलीकॉप्टर में ऐसा क्या खास है। तो फ़ौरन इसको चलाते रहे। चलाने से पहले जो लोग नए आए हैं, जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, फ़ौरन चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा दें। और अगर आपको रिएक्शन पसंद आया, इसको लाइक भी करें और शेयर भी कर दें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा। चलिए देखते हैं कि स्काई मैन हेलीकॉप्टर कैसा है। Turkey's first indigenous multirole helicopter T625 is Gökbey, meaning Sky Man. Mini Sky Man. Wow, अच्छा नाम है। ये तो वो है फाइटर है ना? हाँ। अच्छा, इन सब के नाम? Die. Die. सुंदर है। कलर भी इसका अच्छा। The T625 is a new generation, twin-engine, six-ton class helicopter developed in response to a growing market demand. T625. Turkish Aerospace Industry launched preliminary design studies in 2010. The project commenced in 2013 when Under Secretariat for Defense Industries signed a contract with the Turkish Aerospace Industry to develop a six-ton class multi-role helicopter for land operations. यानी कि आप देखें, ह्यूज। Alp Aviation is responsible for production and assembly of landing gear, gearbox and dynamic components. While Spanish CISA was selected to supply hydraulic systems. Wow, कितनी कंपनीज इन्वॉल्व हैं। Two LHTECCTS-800 engines. The CTS-800 was chosen due to commonality with the Tigerstorstan T-129. Okay. TUSA's Engine Industries has developed a next-generation indigenous power plant for the T-625, named the TS-1400. Turkish Aerospace Industry, TAI, has announced that the first indigenous multi-role utility helicopter, Gökbey, that will undertake full-scale static testing, which enables domestic products to test critical parts before performing flight activities. Wow! Ye bahut achhi baat hai. With the Gökbey helicopter, which is subjected to full-scale static testing, the company will not only perform the biggest test in the company's history in terms of volume, but also will mark a first for the country. We successfully carried Turkey to a growth spurt in the defense field, Erdogan said at the Turkish Defense Industry Summit in capital Ankara. Turkish Aerospace Industry, TAI, just for short form. Large company. अच्छा, different colors में बनाया है. लेकिन main ये. ये अलग-अलग models हैं. For purposes of military transportation, piloting training, rescue operations, border security, and fire extinguishing missions. Wow, इतना कुछ. Turkey's leading defense companies, TAI and Aselsan, jointly researched and developed technology to build this indigenous flying machine. Uski power check. Itna heavy helicopter logon ke saath udana to
और दो इंजन है। हैवी है ना, ट्रांसपोर्टेशन है ना, ये टीम है। टेस्ट फ्लाइट हो रही है। Gökbey. इसे भी कर वो है मॉडल है। स्ट्रक्चर है। हाँ। ये पूरा खुला हुआ है अभी पूरा। हाँ वो टेस्ट फ्लाइट है ना। टेस्ट फ्लाइट है इसकी ना। थैंक्स फॉर वाचिंग। अमेजिंग। अमेजिंग। बहुत ही खुशी होती है हमेशा, हम लोग हमेशा खुश होते हैं, आप लोग भी हमारी खुशी देख रहे होते हैं कि जितने भी हम लोग इस तरह की वीडियोस देखते हैं हम लोग फ़ख्र होता है और हमें देख के, यानी कि हर इंसान को फ़ख्र होना चाहिए, तुर्की के तमाम लोगों को, पाकिस्तान को, जितने भी आपस में दोस्त मुल्क हैं वो सबको फ़ख्र होता है जब कोई जो अचीवमेंट करता है। जिस तरह हमारे बहुत सारे तुर्की के भाई बहन हमारे हमेशा कॉन्ग्रेचुलेट करते हैं कि आप एक एटमी पावर हैं, आपने एटम बम बनाया हुआ है, और वो इतना यानी कि हक से कहते हैं कि आपका एटम बम हमारा है और हमारी हर चीज़ आपकी है। हाँ। तो बिल्कुल ऐसे ही नहीं? है, बिल्कुल ऐसे ही है। हाँ। तो बहुत ही अच्छा वीडियो था, क्यों फिर आप? बिल्कुल, और उसपे इतना कुछ जो न्यू जनरेशन का था और इतने कंपनीज इन्वॉल्व थी और हर चीज़ उन्होंने, और उसको कितने चीज़ों के लिए उन्होंने बनाया हुआ था, सिर्फ कि एक मकसद के लिए नहीं था, और बहुत अच्छा था। और इस तरह की चीज़ें जो हैं वो नो डाउट पहले बहुत मुश्किल होता था, हर चीज़ को इतनी ऊंचाई पे जाना या हर सिविलियन करना सब कुछ, तो ये इस तरह की चीज़ें ईजाद हो रही हैं तो ये बहुत आसानी हो रही है, जिससे जाने बहुत कम जाएंगी एटलीस्ट। असल में यही चीज़ है ना कि हर एक चीज़ को इतनी इंटेलिजेंट तरीके से बनाया जा रहा है कि वो मल्टीपर्पज़ में यूज़ हो रही है, यानी कि उसमें आप जो है रेस्क्यू मिशंस करेंगे, आप ट्रांसपोर्टेशन करेंगे, आप आग बुझाने का काम उससे लेंगे, यानी कि बहुत सारी चीज़ें एक ही चीज़ से करवाना है, इसका मतलब यही होता है कि इसके पीछे बहुत ज़्यादा मेहनत होती है और बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंस मौजूद होती है। तो बहुत ही अच्छा वीडियो था, थैंक यू सो मच जिन्होंने हमसे लिंक शेयर किया। इसका ओरिजिनल लिंक डिस्क्रिप्शन में है, इनको ज़रूर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और इनके साथ साथ हमें भी लाइक करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं और बेल आइकन ज़रूर दबाएगा ताकि हर आने वाली वीडियो आपको टाइम पर मिलती रहा करे। इससे अच्छी वीडियो के साथ आज का वीडियो ख़त्म करते हैं, नेक्स्ट वीडियो में दोबारा मुलाकात होगी। जब तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा, अपने घरों में महफूज रहिएगा। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़।